अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है रफ़ाकत कियानी और आज मेरे साथ हैं बदर भाई। अभी मैं राइट क्लिक शॉप पर बैठा हुआ था तो ये बदर भाई जो है इन्हें एक पीसी बिल्ड कराना था। यहाँ मुझे देख कर रुक गए कि भाई मैं आपका सब्सक्राइबर हूँ तो एक पीसी बिल्ड कराने आया हूँ। तो मैंने सोचा अभी आप जो बिल्ड करेंगे उसकी एक वीडियो ले लेते हैं। तो बदर भाई आप बताएं कि कौन सा पीसी बिल्ड करा रहे हैं, उसमें क्या क्या लगा रहे हैं? हमने मदरबोर्ड चूज़ किया Aorus Elite ठीक है, B450 ठीक है। और हमने इसमें अपना जो ग्राफिक कार्ड यूज़ किया वो हमने वो कौन सा? 1660 सुपर GTX 1660 सुपर ठीक है, 6 GB का 6 GB कार्ड ग्राफिक कार्ड DDR ठीक है। हमने फिर पावर सप्लाई जो चूज़ की है वो हमारी 550G है क्योंकि ये भी थंडर की है। थंडर की है और ये हमने इसलिए चूज़ किया है NVIDIA के साथ सही कंपैटिबल आती है 550। सही है। फिर हमने जो हमने SSD यूज़ की थी, ठीक है। ये भी WD की कितनी WD की है? ये 256GB SSD हमारी आती है, 240 GB SSD आती है हमारी, ठीक है। और हमने रैम यूज़ की, हमने 16GB रखी है HyperX की, ठीक है। HyperX की 16 GB DDR4 ये 3000 मेगाहर्ट्ज़ में है जी, 3000 मेगाहर्ट्ज़ में DDR4 रैम, ठीक है। ये 2 मॉड्यूल्स हैं 8 GB के। और हमने फैन यूज़ किया ये वाला CPU कूलर, ठीक है। ये आइस वाइन ठीक है, ये भी थंडर का जी, है, ये भी ठंडा है, ठीक हो गया। और उसके अलावा ये एक हमारा RGB फैन है, एक और लगाया है। जी, ये एक और केसिंग कौन सी? केसिंग हमने ठंडर की यूज़ किया है एवेंजर्स, ठीक है, थंडर की केसिंग। तो दोस्तों अभी हम पीसी की कंप्लीट बिल्ड करते हैं, उसके बाद विंडो वगैरह करके उसकी एक डिस्प्ले लेके आपको दिखाते हैं और टोटल जो जितना भी पड़ा है वो मैं हम लास्ट में बताएंगे कि ये टोटल सिस्टम कितने में बिल्ड हुआ है।
फाइनली दोस्तों सिस्टम अभी तैयार हो चुका है। अभी इसमें ये विंडो वगैरह करेंगे, इसको रेडी करके हमें दे देंगे। तो एक चीज़ हम भूल गए थे आपको बताना कि इसमें प्रोसेसर कौन सा लगा है। ये इसमें Ryzen 5 2600 प्रोसेसर हमने लगाया है। तो बाकी जो बिल्ड जो है भी आपने वो देख लिया। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और असल में ये सिस्टम ये जो भाई बैठे हैं इनका है। ये पहले बोल रहे थे कि मैंने कैमरे में नहीं आना, तो इसलिए इनकी इंटरव्यूज़ नहीं ले सके। सिस्टम ये भाई सर आपका नाम क्या है? उस्मान। उस्मान भाई है, इनका ये सिस्टम बिल्ड कर रहे थे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।